ये है एक सरकटा मुर्गा जो कि बगैर सर के 1.5 साल तक जिंदा रहा। मैं नहीं मानता। दरअसल 1945 में एक फार्मर जिसका नाम लियोल्ड ओल्सन था, उसने अपने मुर्गे का सर काट दिया ताकि वो लजीज बिरयानी बना सके। पर अनफॉर्चुनेटली ये बिरयानी उसके नसीब में ना थी, क्योंकि सर उतर जाने के बाद भी वो मुर्गा भाग रहा था और ऑलमोस्ट 18 महीनों तक जिंदा रहा। उसका मालिक उसे ड्रॉपर से ही खाना खिलाता और ड्रॉपर से ही पानी पिलाता था और इस तरह बन गया ये दुनिया का सबसे फेमस मुर्गा। और आज दुनिया इसे माइक दी हेडलेस चिकन के नाम से जानती है। क्या आपको ये पहले पता था? कमेंट में बताएं।